गुजरात मध्य प्रदेश राजस्थान रे कफ सिरप पी 11 जन शिशुंकर मृत्यु घटना संपृक्त फार्मा कंपनी औषध वितरण पर लागिला रोक। तमिलनाडु सरकार विवादीय सिरप कोल्ड ड्रिंक विक्रय पर प्रतिबंधक लगाई। राजस्थान सरकार मध्य राज्य औषध नियंत्रकों को निलंबित करी कंपनी औषध बंटन बंद करिसेंती। सेबडे घटना को नहीं सारा देश में चांचल्य सृष्टि होइतिबा बेले 2 वर्षरू कम बयसर शिशु को कफ सिरप न देबाकू केंद्र स्वास्थ्य मंत्रालय पक्षरु मार्गदर्शिका जारी होइछि। समस्त राज्य सरकार को एभली मार्गदर्शिका जारी करिछि केंद्र स्वास्थ्य मंत्रालय बा DGHS। समस्त राज्य सरकार एवं डाक्तरखाना गुड़िक ई मार्गदर्शिका कड़ाकड़ी भाव में अनुपालन करने को उपदेशावली कहुई। मध्य प्रदेश रे कथित दूषित कफ सिरप पीवा पर शिशु मृत्यु को नहीं विवाद पर स्वास्थ्य सेवा महानिर्देशालय पक्षर परामर्श जारी करपटे स्वास्थ्य मंत्रालय परीक्षा कर मध्य प्रदेश कफ सिरप नमूनारू डाइथिलिन ग्लाइकल किंबा एथिलिन ग्लाइकल प्रमाण नहीं तेबे जहाँ किडनी पर हानिकारक तथापि अधिक परीक्षा कफ सिरप नमूना पठा जाइछि। स्वास्थ्य मंत्रालय अधीन में DGHS कही साधारणतः 2 वर्षरू कम बयसर शिशु को कफ सिरप सेवन पर सुपारिश करा जाए नहीं। केवल वयस्क और वृद्ध वृद्धा को डाक्तर परामर्श क्रमे कफ सिरप दि जाए। समस्त राज्य और केन्द्रशासित अंचल पर सरकार जारी करथिबा उपदेशावली रे कहा जाइछि जे पिलामानकर काश बिना औषध रे मध्य ठीक होई थाए। कफ सिरप पी 11 जन शिशुंकर ये मृत्यु घटना तापरे एमिति किछि पदक्षेप। चिकित्सा स्वास्थ्य विभाग द्वारा जो है हमने जांच करवाई गई और अभी भी हमारी कमेटी जो है विस्तृत रूप से जांच करने में लगी हुई है। प्रारंभिक तौर पे जो पाया गया है कि चिकित्सकों द्वारा दोनों ही जो है सीकर और भरतपुर में जो है वो बच्चों को दवाई नहीं लिखी गई है। परिजनों के से बातचीत करने पर पता चला कि परिजनों ने अपने स्तर से जो है उनको दवाई खिला दी गई, जिसकी वजह से बच्चों की तबीयत में खराबी आई है। इसके अलावा जो है बाकी जो हमारे अन्य सहयोगी विभाग हैं उनके स्तर पर दवाओं के जो है नमूने लिए गए हैं और नमूने की जांच की जो है कार्य प्रक्रिया भी है। तबे छोट छुआ को कफ सिरप भय कफ सिरप को नहीं केंद्र स्वास्थ्य मंत्रालय पक्षरु मार्गदर्शिका जारी होइछि। तबे 2 वर्षरू कम बयसर शिशु को कफ सिरप सेवन को ना करा जाइछि। मार्गदर्शिका को कड़ाकड़ी भाव में पालन करने को निर्देश दिया जाइछि। कफ सिरप नमूनारू मिलनी कौनसी रासायनिक पदार्थ अधिक परीक्षा पाई कफ सिरप नमूना लैब को पठा जाइछि। छोट पिलामानकर काश बिना कफ सिरप रे मध्य भल होइथाय। तेणु 2 वर्षरू कम बयसर पिला को कफ सिरप न देवाकू कहा जाइछि।